सीएम भगवंत मान वालों पंजाब के अलग अलग थावां दे उत्ते दौरा किया जा रहा, जिसके चलते हुए अज हुशियारपुर की तहसील विखे सीएम भगवंत मान वालों दौरा किया गया। वेखो लाइव तस्वीर। ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਈ? ਕੋਈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਗੇੜੇ ਮਰਵਾਏ ਹੋਣ? ਜਾਂ ਹਾਂ ਫੋਨ ਬੰਦ ਕਰ, ਉਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਕਚਹਿਰੀ 'ਚ ਆਏ ਹੋ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਾਰ ਦਿੱਤੀ? ਕੋਈ ਕਾਰ ਵੀ ਘੱਟ ਹੈ? ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਕੋਈ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਕੋਈ ਅਫਸਰ ਗੇੜੇ ਮਰਵਾਉਂਦਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਮੰਗਦਾ ਹੋਵੇ? ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਿਓ, ਘਰੇਲੂ ਝਗੜਾ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਦਿਓ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਕੁਐਸਚਨ ਪੀ ਸੀ ਡੀ ਸੀ ਆਏ, ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਪਤਾ ਕਿ ਮੂੰਹ ਜ਼ਬਾਨੀ ਦੀ ਬਜਾਏ ਨਾ ਲਿਖ ਕੇ, ਭਾਵੇਂ ਇੱਥੋਂ ਕਾਗਜ਼ ਲੈ ਲਓ। ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਆ ਜਾਂਦਾ ਆ ਜਾ ਕੋਈ ਕਿਸ ਕੰਮ ਆਏ? ਦਿੱਕਤ ਪਟਵਾਰੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਬੰਦ ਹੋਇਆ ਪਿਛਲੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਸਰਕਲ ਵੀ ਦੇਤੇ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਨਵੇਂ ਪਟਵਾਰੀ ਭਰਤੀ ਕਰਦੇ ਆਪਾਂ। ਉਹ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ, ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਟਵਾਰੀ ਆ ਜਾਂ ਦੋ ਪਿੰਡ ਦਿੱਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ 30 ਪਿੰਡ ਆ, ਪਤਾ ਕਿ ਸਰਕਲ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਲ ਨੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਖਾਲੀ ਪਏ ਸੀ। ਹੁਣ ਪਟਵਾਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਭਰਤੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, 1100-1200 ਆ ਗਏ, ਅਤੇ 1100-1200 ਦਾ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਾ ਟਾਈਮ ਘਟਾ ਕੇ ਹੋਰ ਆ ਜਾਂਦੇ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਫਿਰ ਸਰਕਲ ਨਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ, 15-15-20 ਹੁਣ ਉਹ ਘਟਾ ਕੇ, ਮਤਲਬ ਜਿੰਨੀਆਂ ਆਪਣੇ 36-37 ਤੱਕ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਅਫਸਰ ਜਾ ਕੇ ਟਾਈਮ ਲਾਉਂਦਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਅੱਕ ਕੇ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਪਰੇ 500 ਰੁਪਇਆ ਦੇ ਕੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਦਿੱਕਤ ਹੋਣੀ। ਇਦਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਹੀ ਆ, ਸਾਡਾ ਕੁਝ ਚੱਲਦਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਚੱਲਦਾ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਚੱਲਦੀ ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਇੱਥੇ ਚੱਲੀ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਟੋਟਲ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਉੱਪਰੋਂ ਆਰਡਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਪੂਰਾ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਦਤਾਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਪਈਆਂ ਬਦਲਦੇ ਹੀ ਨੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜਾਣੇ। ਬੱਚਾ ਮਿੱਟੀ ਖਾਣ ਲੱਗ ਜੇ ਜਾਂ ਸਲੇਡੀਆਂ ਖਾਣ ਲੱਗ ਜੇ, ਉਹ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਸੇ ਕੰਮ ਰੋਜ਼ ਕਿਸੇ ਨਾ ਅੰਦਰ ਜਾਇਆ ਮੈਂ। ਹਾਂ ਉਦੋਂ
इधर आ जाओ, मैं थोड़े को भरम जाई जाने, मैं थोड़े को आया काम कर आए थे प्रॉपर्टी हुशियारपुर शहर ਉਹ ਸਰ ਲੋਕੀ ਦੱਬੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਾਡਲ ਟਾਊਨ ਹੋਰ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਲਾਏ ਹੋਏ ਇੱਕ ਦੋ ਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਬੰਦੂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਾਂਜੀ ਪਾਵਰ ਆਫ ਅਟਾਰਨੀ ਲੀਗਲ ਅਟਾਰਨ ਲੀਗਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਹੈ ਸਰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਤੋਂ ਪਟੇਨਾਮਿਆਂ ਵਗੈਰਾ ਦੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਇਹ ਭਾਜੀ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਆ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚੋਂ ਮਾਲ ਮਹਿਕਮੇ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਪਰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰੋ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟੈਕਟ ਨੰਬਰ ਲੈ ਲਓ ਮੈਂ ਮੰਤਰੀ ਜਾ ਨੂੰ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਇਸ ਕੰਮ 'ਚ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਂਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਕੀਲ ਵੀ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਾਂਜੀ ਜੇ ਦੇਣਾ ਪੈ ਸੀ ਵਕੀਲ ਜੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਆਪਾਂ ਵਕੀਲ ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਾਂਗੇ ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਸਹੀ ਕੰਮ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਕਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਮੈਂ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਸਿਟੀ ਸਰ ਕੋਈ ਲਿਖ ਕੇ ਦੱਸੋ ਆਹ ਨੰਬਰ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਮੈਡਮ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਆਈ ਹੋਈ ਵਿਕਰਮ ਵਾਲੀਆ ਫਾਸੀ ਹੋ ਗਈ ਪਤਾ ਕਿ ਐਦਾਂ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਕੇ ਖੈਰੀ ਵਰਮਾ ਕਾਂਡ ਵਾਲੇ ਸਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਰ ਰਹੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਰ ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਲੈ ਲਵਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਫੋਟੋ ਕਰ ਪਲੀਜ਼ ਕਰਾਓ ਫੋਟੋ ਹੀ ਕਰਾਓ दूसरी गल यह इधर कैबिन बने हुए तीसरी गल यह इतने बिना दसे तो किराए डबल कर दिते गए प्लीज ओदे बारे गौर करो बिलकुल करो देखो एक फोटो स्टेट वाले एक दूसरे अपने एक अपने सांसद कोई भी है जिन्हें भी है सारे अंदर डबल तो डबल कराए किए गए बिना दसे तो बिना पूछे तो देखो अज अपने एसोसिएशन दे ਜਿਹੜੇ ਮੋਰੀ ਮੈਂਬਰ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰੋ ਮੈਡਮ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੱਖ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸੁਣੋ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਇਨਕਮ ਓਨੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅਤੇ ਖਰਚੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਧਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਗੇ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਆ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਤਾਂ ਆ ਕੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਤੱਕ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਥੱਲੇ ਉਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰ ਲਓ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਦੇਖੋ ਅੱਜ 3 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਜੀ ਤਾਂ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਫੁੱਲ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਆ ਫੁੱਲ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਆ ਉਹਦਾ ਵੀ ਹੱਲ ਉਹ ਹੱਲ ਹੋ ਜੂਗੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰ ਲਿਓ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਸੋਮਵਾਰ ਤੱਕ ਠੀਕ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ 10 ਵਜੇ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹਦੇ ਰੋਕ ਨੂੰ ਸ਼ਾਰਟ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਨਵੀਂ ਤਸੀਲ ਬਣ ਜਾਏਗੀ ਨਾ ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਅਸ਼ਟਾਮ ਗਰੁੱਪ ਵਗੈਰਾ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਬਾਹਰ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰੀ ਸਪੇਸ ਕੰਪਲੈਕਸ ਖਾਲੀ ਹੋ ਗਿਆ ਅਸਟਾਮ
ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਡਿੱਗਣਾ ਤੁਸੀਂ ਖੜ੍ਹ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ ਖੜ੍ਹੇ ਰਹੋ ਤੁਸੀਂ ਖੜ੍ਹੇ ਰਹੋ ਖੜ੍ਹੇ ਆ ਜਾਓ ਫਰਦ ਲੈਣਾ ਹੈ कोई किसी किस्म की कंप्यूटर संबंधित जा कोई थोड़े इत्थे काम करने हालात कोई बाथरूम या कोई इस तरह का माहौल कि तुम्हें काम करने की दिक्कत आती होगी? हाँ नवी तहसील बन रही वो पैसे जारी हो गए इतने फिर वो आ जाएंगे जोड़े स्टाम दफ्तर जो उधर चल जाऊ होर भी ज़्यादा लेटेस्ट कंप्यूटर वगैरह तो बस यही है भी जोड़े आ लोग आए हुए हैं ना ये सुखा सुख के आए हैं थोड़े को पता नहीं कि थोड़ी एक क्लिक करोगे कंप्यूटर से वो किसी की कबीलदारी सुधर जानी है ना किसी की घर किसी ने कोई काम करना किसी ने कोई फर्दा लेके किसी ने धी का ब्याह करना है किसी ने फीसा भरनिया ने है ना सो इन्हों सर्विस देनी है बस है ना क्योंकि जे नहीं करोगे काम ये तो चले जाएंगे पर दिलों हाँ निकलूगी फिर वो फिर बरकत नहीं पाती है यह पैसा जोड़ा तुम किसी मजबूर करके पैसा ले लिया भी उन्हों कई अफसर करते इदा 10 दिन लटकाई जाओ फिर आके एक दिन बंदा कहता यार इनू पैसे दे दो सो वह जहाँ पैसा फिर बरकत नहीं करता तो 250-300 तो तुम एक दिन कट देने प्लस हो जाए चलो बढ़िया बाकी होर काम कि फर्द तो बिना डाटा एंट्री आधार कार्ड वो है वो दूजे पास कोई दिक्कत किसी किसी दिक्कत नहीं ठीक है ठीक कराओ कराओ की काम है हर दिन आया और जिधर लाइन आने लगती है यार पर तुम कहाँ थे हाँ जी नहीं कोई कुछ नहीं हो सकता कुछ कोई खत्म कोई बंदा बेरोजगार नहीं करूंगा मैं किसी की रोटी नहीं खोनी बल्कि अपडेट करांगे नवी तहसील च नवे कंप्यूटर एसी ठीक है ना गर्मी इतने काम करना बहुत मुश्किल हो जाता ठीक है ना नवे बाथरूम नवे थोड़े आने जाने के पार्किंग के कोई एक सिंगल बंदा है जा नहीं होगा जो साड़ी गवर्नमेंट दे विच जिहड़ा नौकरी तो हटूगा असीं तां पक्की रख रहे 40,000 तो रख लिया पक्के सरकार दे 40,000 कुर्सियां ते जाके बह गए और असीं पहलां ना जदों भी कदे नौकरियां भैणे देनियां होण चाहे 200 नूं देनियां चाहे 500 नूं चाहे 1100 नूं असीं पहलां सारियां मानयोग हाई कोर्ट दी कोई केस कोई सारे क्लीयर करदे आ ये ना हो असी पर्चियां असी देते नौकरियां देती हैं अगले दिन किसी ने रिट पा दी वो वकीलों को जाके कचहरिया फिर रहन का नौकरी हुई फिर सो जो असी क्लीयर हो जाने कि आ नौकरियों वास्ते 225 नौकरियां हो गई इन्हों वास्ते भावें सब इंस्पैक्टर है भावें पटवारी है भावें नायब तहसीलदार है भावें कलर्क है कि SDO है भी ये हूँ आप दे सकते हैं इन्हें कोई कोर्ट का केस नहीं पैना तो असं वो नौकरी देने भावें 5 दिन लेट हो जा तो कदे भी यह सोचना नहीं कि असी थोड़े वर्ग तो है पहली गल तो ए पिंडों के मुख्यमंत्री आए कि थोड़े वर्ग असी क्यों नौकरियां किसी नहीं पाव नहीं नहीं अभी तो बल्कि टीचर हूँ जोड़े से किन्ने साल तो 5-7 हज़ार से काम करते असी उन्होंने रेगूलर किया असी 59-58 साल से उन्होंने रिटायरमेंट तो बाद भी सारे पत्ते मैटरनिटी लीव तो 5% हरेक साल इनक्रीज
ਕਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਵੀ ਨਾ ਲਿਆਇਓ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ 15-15 ਸਾਲ ਨੌਕਰੀਆਂ ਨੂੰ ਹੋ ਗਏ ਅਤੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਨੌਕਰੀਆਂ ਮੰਗਦੇ ਹੋਵੋਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਅਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵਿਆਰ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਦਾਂਗੇ? ਕੋਈ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕੰਪਨੀ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਮੇਰਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਮਿਲ ਕੇ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਮੈਂ ਸਾਹਿਬ ਸਰ ਗੰਗੋਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ, ਧੰਨਵਾਦ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਫਿਊਚਰ ਚ ਕੀ ਹੋਊਗਾ, ਕੋਰਟਾਂ ਦੇ ਧੱਕੇ ਖਾਈ ਜਾਂਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ, ਅਸੀਂ ਕਲੀਅਰ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਹੈਲਥ ਵਰਕਰ ਨੇ, ਕੋਰੋਨਾ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨਰਸਾਂ ਕੋਰੋਨਾ ਵੇਲੇ ਤਾਂ ਲੈ ਆਉਂਦੇ, ਪ੍ਰਾਈਵੇਟਾਂ ਤੋਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਛਡਾ ਕੇ ਸਰਕਾਰੀ 'ਚ ਲੈ ਆਉਂਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਰੋਨਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਮਿਸ਼ਨ ਫਤਿਹ, ਉਹ ਵੀ ਕਰਦੇ। ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਗੇ ਹੁਣ, ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਵਾਲੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ। ਕੋਈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕੰਮ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਜੀ ਸਰ, ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਬੰਦੇ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਜਾਣਦੇ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਨਵੇਂ ਵੀ ਰੱਖਾਂਗੇ, ਉਹਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਫਿਰ ਉਹ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਵਾਲਾ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ। ਮੈਂ 2008 ਤੋਂ ਸੀਗਾ ਜੀ, 2016 ਤੱਕ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਉਂਗਲਾਂ ਤੇ ਪਏ ਨੇ ਸਾਰੇ ਕੇਸ ਜੀ ਸਰ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਭ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰ ਸੋਚੋ ਜੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਦੋ ਕਰਾ ਲਾਂਬਾ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਜਿਹੜੀ ਉਡਾਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਡਾਰੀ ਹੌਸਲਿਆਂ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਖੰਭਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਕਰ ਫੋਟੋ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਫੋਟੋ ਲਈ ਫਿਰਦੇ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਰ, ਲੋਨ ਦਾ ਪਤਾ ਕਰਨਾ, ਲੋਨ ਵਾਲੇ ਲੋਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਪਲੱਸ ਮੈਂ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਵੀ ਹੈਗਾ, ਐਸਸੀ ਆਪਣੇ ਹੈਗਾ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਪਰ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਨਾ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਤਨਖਾਹਾਂ ਕੋਈ ਨਵੇਂ ਸਾਲ 'ਤੇ ਗਿਫਟ ਹੋ, ਕੋਈ ਲੋਹੜੀ ਦਾ ਗਿਫਟ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਇਸ ਜੋਗੇ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਤਨਖਾਹਾਂ 'ਤੇ ਹੀ ਚੱਲਣ, ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਲੋਨ ਲੈਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਰ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਜਿਲ੍ਹਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਬਲਾਕ 2 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦਾ ਜੀ, ਇਸ ਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਹੁਣ।
बल्कि मैं तुम ये कहना कि तुम ना एक इतने अपना भी छोटा जहा कैंप हफ्ते च दो दिन तुम आओ बाकी कोई इतने पुलिस न संबंधित एडमिन संबंधित वो इतने बंदा बैठा मैं आ दिखो कह दिखा क्योंकि इतने सारा कुछ वर्बल चल कोई कहना वो चल जा कोई कहना वो चल जा तो इतने थोड़ी जी लोग आने दुखा च ने नहीं पता लगता कोई गाइडेंस वास्ते एक हेल्प सेंटर एक कैंप ऑफिस बना लो उसी एक कंप्यूटर रख लो पुलिस वालों एक एडमिन वालों कोई सहायता कर जिम्मे असं हूँ एयरपोर्ट से कर लगे दिल्ली दिल्ली एयरपोर्ट से जगह लै लै रहे उत्थे मतलब पंजाब हेल्प सेंटर बना रहे किसी की कोई फ्लाइट मिस हो गई किसी का कोई समान रह गया किसी कोई और दिक्कत आ गई सारा अभी सेम ना तुम अभी सारिया तहसीलों कह दें कि हरेक तहसील के घट्टो घट कैंप ऑफिस पुलिस वालों से हो गए सिर्फ इस गल लई कोई बजुर्ग आया उन्होंने पता नहीं कि मैं वसीका नवीस तो कितों लिखा की करवा सर साडा ना 3 साल का बच्चा है जी अभी PGI काफ़ी बार लैके उसको पूछना नहीं क्योंकि हार्ट का ऑपरेशन करना अच्छा हाँ जी वो वादा फुलता नहीं है उसके करके बहुत ज्यादा डॉक्टर की कहते डॉक्टर कहते भी हार्ट जो फेफड़े है ना फेफड़े च मास चढ़ गया जिदा सराख बंद हो मिलिया नहीं है अपॉइंटमेंट PGI चो हाँ जी उ तरीका पाते अगर तक पर जाते रही फेफ नहीं फे अगे तरीक पाते 4-5 बार अगर काम करो सारा अपना कागज रिपोर्ट है ना हाँ जी सानू ठीक है सर एक गल होर जी सू ना टांडा सू मुरादपुर टांडे रोड से साड़ी जमीन सी तो पटवारी साहब ने मतलब साढ़े को पैसे भी ले लिया पहला तो उस तो बाद उन्होंने ना की किया मतलब फाइल जमा करा दी पूरी तहसीलदार साहब ने फाइल करा दी ना सही कराने वास्ते अपने दादे का वो दोबारा आप साल बाद जो फर्द कटा गए तो ना फेफ नहीं चढ़िया जी सर जो दूजे पटवारी साहब आए पढ़ने दिखती वो कहें भी जो पहला पटवारी से अपना बदली हो गई उन्होंने पैप पुए खा के सैर से हो गए साढ़ा फे उदर उदी काम पिया सर दे दो शुक्रिया जमीन अपने दो हफ्ते हो गए फाइल दिते डीसी साहब ने उन्हीं मिले अच्छे इतने SSP साहब है इतनी DC साहब है करा लो जो मर जो मर धन्यवाद मैं है समाज सेवी जसपाल सिंह साहब मैं गरीबा ने 8-10 मकान बना चुका ते दो नौकरी मैंने जब दितियां पिंडा के हालात इन्ने माड़े आ बहुत ही तरसयोगा राजा महाराजा रणजीत सिंह राजा परमात्मा करे जिन्ना भरिस सी वह हौली हौली चके जाऊगा हूँ टाइम लगेगा मान साहब गल ये एक दिन एक्सीडेंट हो गया मैं खड़ा रहा पुलिस खड़ी कोई एम्बूलेंस नहीं आई जो एम्बूलेंस नहीं आई मैं हाथी किया ठीक है अपने बंदे चाक लैके जाइए हस्पताल गए हस्पताल से उत्थे इलाज की थोड़ी जी कमी बहुत ज़्यादा कमी है मैं चाहना
मैं अपनी जिंदगी दी जो मेरी कमाई आ पूंजी आ वो मैं थोड़ी सरकार वेले मैं खुद डोनेट कर लूंगा। गुरु रामदास लंगर हाल बहुत वड्डी संस्था सेवा आल पंजाब आल पंजाब लंगर हस्पतालों में जा रहे उन्होंने गुरु रामदास सभा जी एम्बूलेंस भेट कर रहे। देखो हर गल उम्मीद कर रहे सरकार का फर्ज भी बनता है पर नाल जदों पर नाल जदों तुहाडे वर्गे लोक मिलते हैं समाज ते सरकार जी नूं इकट्ठे हो जांदे जनता बहुत खुश वा असीं खुश वा असीं चाहने आ ये जिंदगी तुहाडी सरकार वेले साडी लिख दे गुरुद्वारा साहब आ ग्रंथी वो दो बच्चे आ दोनों डायलिसिस पे आ। ठीक है जी उन्हें मैंने कॉल की जो मेरी सब जिनी मेरी यही किस्मत दी है पर अज भी वो डायलिसिस कराने जाते नवा शहर बाई बस जो डायलिसिस करा के आते पर उन्होंने चलना फिर औखा हो जाता इस करके मैं ये चाहना मैं असी सरकार का सहयोग देने वाले है पर पॉलिसी वधिया जिदा मैं हूँ साड़ी 26 जनवरी तक हरेक जिला से तहसील अस्पताल एक्सरे मशीन डायलिसिस मशीन तो जिथे लोड़ी है MRI मशीन भी होगी इक्यूपमेंट हौली हौली क्योंकि पहले तो खंडर बन गए थे अभी ध्यान नहीं दिता गया। देखो तहसील हूँ आप नवी बना रहे हैं मतलब जो नवे स्कूल बनावे टीचर चाहिए नवे अस्पताल बनावे डॉक्टर चाहिए ने डॉक्टर जो आने तो उन्होंने जो मशीन चाहिए तो इस करके अपनी पूंजी भी सानू तो ये मंत्री नेता चाहिए जो देश बाहर जाके गल कर आज कोई नहीं पहले तो वेले कर नहीं सर आराम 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 इधर आ जो सारे जो आराम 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 ਪ੍ਰਾਵੇ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਕਰਵਾਉਗੇ ਮੈਨੂੰ ਆਲਾ ਫੜ ਲਾ ਫਿਰ ਨਾ ਜੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਪਹੁੰਚਿਓ ਕੀ ਇੱਥੇ ਦੇਖਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਤਹਿਸੀਲ ਕੰਪਲੀਟ ਅੱਗੇ ਕਰਨਾ ਮੋਬਾਈਲ ਇੱਥੇ ਰੱਖਿਓ ਅੱਜ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤਹਿਸੀਲ ਹੈ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ ਸੀ ਪਰ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਪਰ ਮੇਰੇ ਮਾਈਂਡ 'ਚ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਇਹ ਵਿਚਾਰ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਿਨ ਜਿਹਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਮਿਲੇ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੀ
जे उहदे कोले कोई पावर लोकां ने दित्ती है कोई फैसले लैण दी तां ये चैक जरूर करे कि वो फैसले लागू हो रहे ने, जनता तक उन्हां स्कीमां दा लाभ पहुँच रहा है, कितें राज तां नहीं रुक रही, कोई डिचणां तां नहीं पैदा हो रही। सो कल मैं दो स्कूलों गया, बड़ा अच्छा लगे कि स्कूलों के सरकारी स्कूलों के बच्चे कॉन्फिडेंस के आए हुए ने, उन्हों का हौसले जो बहुत बुलंद ने, कुछ बन रही जिंदगी कुछ करना। तो अज मैं तहसील कंपलैक्स आया, बहुत लोग मिले, मावं भी मिलिया, बजुर्ग भी मिले, मुलाजम भी इतों के मिले। मैं कमियां पूछ रही हूँ, मैं ये चेक नहीं करना आया कि सारा कुछ सही चली जाता है, जब मैं पहला दस्या हो, जो पहला दस्या होवे तो फिर वो जिहड़े सारा कुछ सैट कर लेंगे, भी अज मुख्यमंत्री ने आना वो देख लेंगे, जां फिर लोगों भी वह कर सकते भी जो तेनू पूछ लिया कुछ, तेनू तू ए कह दी कि कमाल हो जाती है बहुत, इदा का असी नहीं करते। मैं लोगों चु आया, मैं लोगों च ही रहना, तो लोगों ने दसिया किसी की कोई पटवारी नाल संबंधित समस्या, किसी कोई पिंड दे विच सीवरेज नाल कनैक्ट नहीं होया घर, कोई कोई एक समाज सेवी मिले वो कहिंदे भी असीं एंबूलेंस डोनेट करनी है तुहानूं ते असीं काम करदे हां। सो यही साडा फर्ज बनदा बतौर मुख्यमंत्री, मैं यह सिलसिला जिहड़ा वो जारी रखूंगा। मैनू भी बहुत सुकून मिलता जदों मैं बहुत सारे लोगों नूं मिल के घर जाना, तो तुसीं टीवी राहीं दिखाउंदे हो तो पता, क्योंकि मैं तो चला जाऊँगा, तुसीं बाद च इहनां नाल फिर गल करोगे, शायद मैं हुंदे उहनां नाल बोल सकन जिन्ना तुहाडे नाल बोल बोलते ने। मैनूं बहुत कुछ तुहाडे जिहड़े टीवी दे बाइट्स ने बाद दे विच जिहड़ियां उहनां चों भी सिखण नूं मिलदा, तो ये मेरा फर्ज बनता है। तुहानूं भी चौथा खंभा कहा जाता लोकतंत्र का, तुहाडा भी आपां जे हर रोज़ मिल के आपां इस तरह दीआं कमियां जां पुराणियां जो सिस्टम च अधूरियां जिहड़ियां कमियां ने जिहड़ियां उहनां नूं कमियां नूं दूर करके पूरा करिए। कमियां दा जिक्र कीता सर, कल स्कूल विजिट कीते, एक सवाल उत्थे पड़िया कि गरीबी किहनूं कहिंदे आ, सिलेबस लगदा बदलण दी जरूरत है, अपडेट करन दी जरूरत है। देखो मतलब जे अज दे जमाने च वी असीं इह पढ़ाई जांदे आ कि गरीबी की हुंदी है, व्याख्या करो, मतलब इह शायद प्राइवेट स्कूलां च नहीं होणा इह सवाल। सानूं बस गरीबियां ही सिखाई जांदियां सारी उम्र कि गरीब रहना तुसीं, रोटी कपड़ा मकान जिहदे कोल ना होवे उहनूं गरीब कहा जांदा है, ये नंबर मिलते हैं फिर कि हाँ वेरी गुड, तुसी गरीबी नूं बहुत वधिया तरीके नाल व्याख्या की है, तुहानूं दस देंगे। सानू अज चंद ते असी पहुँच चुके हैं, सानू साडे जिहड़ी पढ़ाई है एडवांस स्टेज ते होनी चाहिए है, ना कि यही पूछी जाइए गरीबी की हुंदी है, किहड़े ने कदों लुट्टिया सानू, किहड़ा बादशाह कदों लुट के लै गया। सानू आत्म निर्भर ते सानू पंजाब ते खास तौर ते एक ऐसी स्टेट है जी हमेशा लीड करती, पंजाब राज जिहड़ा लीड करता है हर इनकलाब, भावें हरा इनकलाब है, भावें आजादी की लड़ाई सी, तो जदों भी कितने पंजाब की लोड़ पैंदी है देश नूं, तां पंजाब जिहड़ा देश वास्ते खड़दा है। सो अज भी हुण कचहरियां च आए हैं, हजे भी उही हजे खड़े हैं उत्थे फरदां ते, उत्थे अजे इंतकालां ते, उत्थे जिहड़े मुश्तरके दीआं तकसीमां ते खड़े हैं अजे भी। पिंड बच्चे आंदे ने, खास तौर ते कुड़ियां आंदियां ने, बहुत सारा सानू ये पता लग्या कि जिहड़े कुड़ियां दे मापे ने धीआं दे साडियां दे बच्चियां दे, वो इस गल्लों मतलब आप कई बार इंटेलीजेंट बच्चों हटा लेंगे ने पढ़नों, कि सानू एजुकेशन नालों इज्जत प्यारी है, क्योंकि जाने का साधन नहीं, कोई ट्रालिया पिछे लटक के जाए, कोई बसा पिछे, क्योंकि प्राइवेट स्कूल सरकारी के बसा देवे और प्रिंसीपल डिसाइड करनी कि बसा चाहिए तो किन्ने बच्चे बहरले पिंड तो आते हैं तुरंत आगे। देखिये केंद्र ये गलतफहमी में है कि पंजाब के पैसे रोक कर वो पंजाब की तरक्की रोक देगा, पंजाबी जो है ना ये तो पूरे देश का पेट पालने वाले हैं, पंजाब जो है वो आत्मनिर्भर है, पूरी दुनिया में आपको पंजाबी मिल जाएंगे,
जो ये कहने के लिए अगर एक एक भी आवाज लगा दी जाए ना दिल से कि पंजाब में स्कूल अच्छे बनाने हैं, आइए हेल्प करें, पंजाब में अस्पताल अच्छे बनाने हैं, इतना पैसा आ जाएगा कि मतलब आपसे गिने नहीं जाएंगे, क्योंकि पंजाबी जो है वेल ऑफ है पूरी दुनिया में। यहाँ भी मुझे मिले हैं लोग, अमेरिका से आए हुए हैं, कोई कोई कनेडा रहते हैं, तो लेकिन हक जो है पंजाब का वो मिलना चाहिए, आरडीएफ का पैसा मिलना चाहिए, एनएचएम का पैसा, जितनी भी स्कीमों का पैसा रोका हुआ है मिलना चाहिए, अदरवाइज कोई बात नहीं है। हक का पैसा लेने के लिए भी पंजाबी हक अपना लेना जानते हैं, तो हम देश को पूरे देश को पालते हैं, तो हम भूखे थोड़ी मरेंगे। सरकार हमारी ऐसी है जो ना किसी माफिया को पालती है, ना किसी कोई ऐसा हमने कोई ग्रुप बना रखा है कि जिसको हम फेवर करें, ना ही अपने किसी के परिवार को पाला जा रहा है। तो फर्क यही है कि पंजाब जो है मेरे लिए वो एक परिवार है, और मैं हर रोज अपने परिवार की मुश्किलें, अपने परिवार की दुश्वारियां सुनने के लिए आता हूँ। कल कहीं कहीं और था, कल कहीं और जाऊँगा। तो सर अस्पताल नु लेके गजेंद्र शेखावत दे वल्लों 28 तरीक नु मीटिंग बुलाई गई है, कहिंदे मिलके दोनों स्टेटां नु हल कढ़ना पएगा। हाँ जी, पहला भी मिले हैं, मैं जाऊँगा जी 28 तरीक नु, ते मिलांगे, बैठांगे, ते दसांगे हालात पंजाब दे स्टैंड की जी दस। देखो ये तां उत्थे जाके नाल मेरे मेरे सैक्टरी जाणगे, अफसर जाणगे, मैं पहला भी मिल चुके हां, ते हुण जे कोई उहनां कोले नवीं ऑफर होई केंद्र कोले कोई हल करन दी, देखदे हां। पर इन्ना मैं कह सकदा कि पंजाब जिहड़ा उह अज नाम तो पानी पंजाब का जो पंज पानी से है, पर ना साढ़े कोई सिंचाई वाला पानी, जो दरियावान का पानी वो साडा नहर का वो पलूटड हो गया, ना साढ़े कोल धरती वाला पानी है। तो असी अपना पक्ष पंजाब का रखांगे। मैं कोई ना तो सर्वे कराने वेले मैं सी, ना ही चांदी की कहीं ना टक्क लाने वेले मैं सी, मैं तो 1 नवंबर में एक डिबेट रखी थी कि आज गल कर लिए, नहीं करते क्योंकि उत्थे आ नहीं सकते, क्योंकि इन्होंने आपदे ही बैग जिहड़े ने इन्ने भारी ने जो इन्होंने कीतियां हुई करतूतां, तो वो लोगों का सामना नहीं कर सकते, आई कॉन्टैक्ट नहीं कर सकते। सुखबीर बादल कह रहे हैं कहते बेअदबियां साडी सरकार तो हुई, असीं उस चीज़ के लिए माफ़ी मांगते हैं अकाली बीजेपी के वालों। माफिया गलतियां नहीं होंदियां ने, माफिया गुनाहां नहीं। ਸਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਾਈਆਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਟੈਕਸ ਲਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ।